हाय एवरीवन। आज तो हम घर पर हैं, इसलिए यहाँ पे एक प्लांट होता है जड़ी बूटी वाला, तो बोलते हैं। खांसी जुकाम होता है, बुखार होता है तो किसी उसको उबाल कर पीते हैं तो बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसलिए मैं वो ढूंढने के लिए आई हूँ। लेके जाना है घर, मुझे मिल गया अभी। ये वाला प्लांट है वो, ये वाला तीतो बोलते हैं इसको, बहुत कड़वा होता है ये। इसको ऐसे इसकी जड़ें समेत निकालते हैं, बट ये निकल गया ऐसे। ये वाला प्लांट है, ये जड़ी बूटी होती है, बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसलिए इसको सुखाकर लेके जाएंगे। और जब कुछ खांसी जुकाम बुखार हो तो इसको उबाल कर पीने से बहुत सही होता है। अभी और बहुत सारा ढूंढना पड़ेगा मुझे, ये तो अभी एक ही मिला है। इतना तो मिल गया मुझे, ये रहा यहाँ पे काफ़ी सारा है। इसको उखाड़ देती हूँ मैं। इसकी जड़ें लेके जानी पड़ती हैं। ये रहा, इतना तो हो गया है, थोड़ा सा और लेके जाते हैं। और तो ऊपर यहाँ पे बहुत सारा है, मैं दूसरी तरफ देख रही थी, वहाँ पे मिल नहीं रहा था तो मैं इस तरफ आई। ये रहा, बड़े वाला, यहाँ पे टूट गया ये। इतना काफ़ी होगा, अगर ये सूख जाएगा तो इतना ही लेके जाती हूँ मैं। और मुझे दिख भी नहीं रहा है, ऊपर है तो है काफ़ी सारा। ये रहा, ये रहा। इतना घर पर भी है तो ये बहुत होगा सूखने पर। ठीक है, इतना ही काफ़ी है। अभी यहाँ पे अखरोट के पेड़ के पास आई थी मैं। ये अखरोट